हेलो दोस्त, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल यूजीसी अड्डा 2.0 में। आप लोग थंबनेल पर बिल्कुल देखे होंगे कि शॉर्ट कमांड से हम लोग रेमिंगटन गेल कीबोर्ड में किस तरह से वर्ड को पूरा कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, शुरू करने से पहले कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन बटन को भी दबा लें। इससे होगा क्या कि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। चूँकि मेरा एक प्रीवियस प्रैक्टिस सेट भी आपको कराया जा रहा है, तो शाम में 4 बजे कराया जा रहा है। और अगर आप लोग उसमें ज्वाइन नहीं कर पाते हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहां से आप लोग देख सकते हैं जाकर। और दूसरी बात कि ये जिस पर हम लोग प्रैक्टिस करेंगे टाइपिंग बाबा पर, टाइपिंग बाबा हम लोग हिंदी का, इसका रीडायरेक्ट लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया गया, वहां से आप लोग क्लिक कीजिएगा, डायरेक्ट यहाँ पर ओपन होगा और इस लिंक के माध्यम से आप लोग टाइपिंग दे सकते हैं। तो बहुत से बच्चे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आप लोग नाम लिखे या ना लिखे, यहाँ पर आप लोग टाइमिंग आप लोग सिलेक्ट कर लीजिएगा। ठीक है, यहाँ पर आप लोगों को सिलेक्ट कीबोर्ड करना है, एग्जाम में करना नहीं कि बहुत बच्चे यहाँ पर डायरेक्ट स्टार्ट इन प्रैक्टिस मोड कर दे रहे थे, लोगों को लिखने में परेशानी हो रहा था। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग को रेमिंगटन लेआउट पर क्लिक करना है। उसके बाद क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप लोगों को वर्ड चुनना है। तो फिलहाल हम लोग यहाँ पर देखिए बहुत सा वर्ड दिया प्रैक्टिस करने के लिए, इसमें हमें लगता है कि कवर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग को कुछ करना नहीं है। यहाँ पर हम लोग फिलहाल थोड़ा सा टेढ़ा जो है औद्योगिकरण को हम लोग सिलेक्ट करते हैं। ठीक है, उसके बाद हम लोग क्या करना है, स्टार्ट इन मोड पर क्लिक करना है। चलिए स्टार्ट इन मोड पर क्लिक किए, यहाँ पर थोड़ी देर में वर्ड आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर हम लोग किस तरह से प्रैक्टिस कर सकते हैं, सबसे पहले मेरी बातों को ध्यान से सुनिएगा और हो सके तो आप लोग कलम और कॉपी लेकर बैठिएगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए और यहाँ पर ध देना है, तो ध आप लोग किस तरह से लिख सकते हैं। तो ध देने के लिए मेरे बातों को ध्यान से सुनिए। स्कैप और टैब बटन के बीच में एक बटन बना हुआ है, डैश आकार के रहेगा। इस तरह से आप लोग डैश दे देना, इस आकार के बटन बना हुआ रहेगा, उसको क्लिक करना है। तो उसको क्लिक अगर आप लोग कीजिएगा तो देखिए यहाँ पर क्या चेंजिंग हुआ, अ के नीचे एक बिंदु आ रहा है, तो हमको शिफ्ट के साथ में इसे प्रेस करना है। यहाँ पर औद्योगिक आ गया और यहाँ पर हम लोग देखिए औद्योगिकरण आराम से लिख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर गलत हो गया क्या, मैं फिर से लिख के देखता हूँ आखिर कहाँ परेशानी हो गया। हाँ चलिए सही हो गया, तो थोड़ा सा आप लोगों से एरर हुआ होगा। और यहाँ पर हम लोग को देखते हैं अब हम लोग को क्या क्या लिखा है। सबसे पहले यहाँ पर क्या लिखा हुआ, अब हम लोग के जैसे जोड़ लिखते हैं ना, जो और जोड़ के नीचे एक बिंदु रहता है, तो यहाँ पर स्केप और टब बटन के बीच में बना हुआ उसी को क्लिक कर, क्या बन जाएगा, यहाँ पर नीचे पॉइंट आ गया ना, देखिएगा ध्यान से, यहाँ पर पॉइंट आ गया। चलिए दो चीज सीख लिए, और हम लोग को अभी क्या सीखना है कि बहुत से बच्चे कह रहे हैं कि सर यहाँ पर एक प्रॉब्लम हो रहा है कि फुल स्टॉप हम लोग कैसे लगा सकते हैं। क्या फुल स्टॉप कैसे लगा सकते हैं, तो फुल स्टॉप लगाने के लिए हम लोग शिफ्ट के साथ में वन बटन को प्रेस करेंगे। क्या करेंगे, शिफ्ट के साथ में वन बटन को प्रेस करते हैं। फुल स्टॉप यहाँ पर आ गया ना, तो फुल स्टॉप आ गया। आप लोग कलम और कॉपी लेकर बैठे, वीडियो थोड़ा लंबा होगा, आप लोगों को समस्या से नहीं आता, दूसरा वीडियो देखने की कोई जरूरत नहीं, एक वीडियो में सारा कवर हो करा दिया जाएगा। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इंग्लिश के लिए प्रैक्टिस सेट वीडियो लेकर आ जाएंगे। ठीक है, यहाँ पर देखिए फुल स्टॉप देने के लिए हो गया। और आपको इस तरह से विस्मयादि बोधक शायद आता है या क्या, तो इसका प्रयोग देने के लिए क्या से आता है, लिखिएगा शॉर्ट कमेंट, अल्ट बटन के साथ 033 देंगे तो इस तरह के सिंबल आपके सामने बनकर आ जाएगा। और आप लोग को प्रश्नवाचक चिन्ह भी लिखना, तो प्रश्नवाचक चिन्ह लिखने के बटन के साथ 063 प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा। ठीक है, और अब हम लोग को कॉमा देना है। ठीक है, ऊपर वाला कॉमा, जिससे हम लोग यहाँ पर दिए अल्ट बटन दबाएंगे, अल्ट बटन के साथ 0145 यहाँ पर प्रेस करेंगे, यहाँ पर हम लोग को लिखना है आम। ठीक है, और इसको बंद करना है, तो बंद करेंगे किस, तो अल्ट के साथ 0146 यहाँ पर बटन को प्रेस करके क्लोज हो गया ना। हम लोग वर्ड बना नहीं रहे हैं, नीचे आप लोगों को यहाँ पर ध्यान दीजिए, सिखा रहे हैं। यहाँ पर आप लोग ध्यान मत दीजिए कि सर यहाँ पर लिख रहे हैं तो गलत हो रहा है, मैं आप लोग को सिखा रहा हूँ। आप लोग शॉर्ट कमांड, हालांकि मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका
डालूंगा, लेकिन आप लोग को देखना है, ध्यान से भी लाइव लिखना है। नहीं समझ में आया तो वीडियो को थोड़ा सा पॉज करके लिख लेना है और स्किप मत करना है, ठीक है ना। ध्यान से देखिएगा। और मैं अभी क्या आपको बताने वाला हूँ, कहीं कहीं पर आप लोग डबल इन्वर्टेड कॉमा देखते हैं, ऊपर वाले को बंद क्लोज करने के लिए आ जाता है, आप लोग टाइप कीजिएगा तो आएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, अल्ट के साथ 147 का प्रयोग करेंगे और यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं जैसे केला लिखें और इसको हमको बंद करना है। तो अल्ट के साथ 148, देखिए यहाँ पर आ गया ना 148, देखिए यहाँ पर लग गया, केला के पहले हो गया 10147, इसके बाद 0148 हो गया, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को मैं क्या बताऊं, शिफ्ट के साथ 1 हम लोग दबाए तो वहां पर आ गया क्या, आपका ये चीज आ गया। शिफ्ट के साथ 1 हम लोग प्रेस किए, इसको करने के लिए अल्ट के साथ 033, प्रश्नवाचक चिन्ह बनाने के लिए अल्ट के साथ हम लोग 063, और इसको कॉमा लगाने के लिए अल्ट के साथ 0145, और इसको बंद करने के लिए 0146, ठीक है। और डबल के लिए 0147 और बंद के लिए 0148। और अब आप लोग देखिए कहीं कहीं पर आप लोग अतः लिखे देखते होंगे, शिफ्ट के साथ हम लोग 3 बटन दबाइएगा इसमें तो आपको गलत आएगा, हालांकि सही रहता है। आप लोग सोनी टाइपिंग परचेज अगर किए होंगे तो उसमें आपको बताएगा सही, लेकिन आप लोग को याद रखना है। शॉर्ट कमांड इसका बता दे रहा हूँ। अल्ट बटन के साथ आपको क्या दबाना है, 058, अल्ट बटन के साथ 058 दबा देना है, आ गया, ये आपको सही रहेगा। लिख लीजिए अल्ट बटन के साथ 058 दबाएंगे तो यहाँ पर डबल चंद्र बिंदु आ जाएगा। और यहाँ पर जो इन्वर्टेड कोमा लगाते हैं तो अल्ट के साथ 059 दीजिएगा, हम लोग को इन्वर्टेड कोमा लगकर आ जाएगा। ये चीज आप लोग लिख लीजिए, मंगल फॉन्ट में आपको याद करना होगा, थोड़ा सा अलग है। और यहाँ पर दीर्घ लिखते हैं, ठीक है। अब इसको हमको लिखने के लिए शिफ्ट के साथ में क्यू बटन दबाना है। क्या दबाना है, शिफ्ट के साथ में क्यू बटन प्रेस करना है। यहाँ पर दीर्घ जैसे हम लोग लिख रहे हैं ना भाई, कुछ भी लिख रहे हैं, उच्चारण ऐसे करके कुछ भी दे रहे हैं तो इसमें हम लोग को आता है ना, ये चीज हम लोग जान गए। अब करा देना है, इसमें क्री लगाते हैं, ठीक है। तो हम लोग प्लस बटन का प्रयोग करेंगे। क्या करेंगे, प्लस बटन का प्रयोग करेंगे। जैसे कृपया लिखते हैं ना, इस तरह से आ गया, ठीक है। और दोस्तों एक चीज और आप लोग ध्यान दीजिए, अगर कोई चीज हमको यहाँ पर प लिखे और इसको आधा प लिखना है तो देखिए प हो गया ना, और आधा प देना है तो शिफ्ट के साथ में प्लस बटन हलंत लगा दीजिएगा। ना हलंत रहेगा तो आधा हो जाएगा, अगर ना रहे तो हलंत लगा दीजिएगा, और कोई भी वर्ड लिखेगा आधा लिखा देगा, ठीक है। इतना चीज सीखे। दूसरा चीज, अगर आप लोगों को आधा फ लिखना होगा, ठीक है, यहाँ पर तो फ हम दे देंगे और आधा फ यहाँ पर देना है, और आधा फ लिखने के लिए आपको शिफ्ट के साथ यहाँ पर प्लस बटन का प्रयोग करना होगा, ठीक है। देखिए आधा फ हो गया ना, तो इस तरह से आप लोग याद रखिए क्या लिखना है, शिफ्ट के साथ में प्लस बटन का प्रयोग करके कोई भी वर्ड लिखेंगे आधा फ लिखा जाएगा। अब आप लोग को यहाँ पर एक चीज परेशानी आता है, बहुत ज्यादा ट्र लिखने के लिए आता है। ट्र लिखेंगे, जेड बटन को क्लिक करेंगे सीधा, यहाँ पर ट्र हो जाएगा, ठीक है ना। तो देखिए ट्रामा, ट्रामा हो गया ना, ट्रामा सेंटर, ट्रामा सेंटर हो गया। या आपको एम्स में जाइए तो ट्रामा सेंटर कहीं कहीं लिखा हुआ रहेगा, जहाँ पर ऑपरेशन वगैरह होता है, ठीक है। और आप लोग को तरह लिखना हो तो तरह लिखने के लिए शिफ्ट के साथ में 9 बटन का प्रयोग करेंगे, तरह हो जाएगा, ठीक है। और आप लोग को ऋषि मुनि लिखना होता है, 0 बटन का प्रयोग करेंगे आप शिफ्ट के साथ में, याद रखिए शिफ्ट के साथ में 0 बटन प्रयोग करेंगे, ऋषि लिखने के लिए हो गया। एक लड़का कमेंट किया था कि सर आधा मूर्धन्य से कैसे लिखेंगे, देखो आधा मूर्धन्य से इस तरह से लिखा गया ना, कैसे लिखा गया से सुनो। पूरा आप पहले मूर्धन्य से दे दीजिए, ठीक है, मूर्धन्य से हो गया। इसमें आप लोग को हलंत लगाना है तो शिफ्ट के साथ में प्लस बटन दबाइए, उसके बाद हम लोग कुछ भी लिखे, यह लिख दिए तो ये हलंत हो गया, आधा सा हो गया, तो उनका चलिए डाउट क्लियर हो गया। हाँ चलिए एक चीज और सीख गए हम लोग, है ना। यहाँ पर स हो गया बाबू, ठीक है, और आधा आधा तालाबी सा देना, ठीक है ना। फिर देंगे, देखिए कोई भी वर्ड लिखे यहाँ पर आधा तालाबी सा आ गया ना। अब आप लोग लिख रहा कि सब तालाबी से देता है, नहीं, देखो स आया ना, यही चीज को याद रखें। स में हलंत लगाएंगे, फिर कोई वर्ड लिखेंगे आधा तालाबी सा आ जाएगा।
अब आप आती है बात कि सर कभी कभी वर्ड को क्लोज करने के लिए आता है, तो क्लोज करने के लिए हम लोग किसका बटन का प्रयोग करेंगे? अल्ट के साथ 040 का प्रयोग करेंगे। यहाँ पर कुछ भी वर्ड लिखेंगे और उसको क्लोज करना है, तो अल्ट के साथ में 041 यानी 041 040 041 का प्रयोग करेंगे, एक क्लोज और ओपन हो जाएगा। अब ध लिखना है, ठीक है। ध लिखने के लिए शिफ्ट के साथ में ध लिखने के लिए शिफ्ट के साथ में 8 बटन का प्रयोग करेंगे। किसका? 8। और दोबारा लिखना है, तो दोबारा तो आप लोग जानते होंगे ना, बड़ी पोस्ट आता है दोबारा लिखने के लिए शिफ्ट के साथ में। चलिए इतना चीज हम लोग सीखे। और हम लोग जानेंगे यहाँ पर डैश देने के लिए, डैश देना हो अगर तो शिफ्ट के साथ में 5 बटन का प्रयोग करेंगे, डैश होगा, ठीक है। और स्लैश देना है तो शिफ्ट के साथ में 2 बटन का प्रयोग करेंगे, स्लैश होगा। याद हो गया? और अब हम लोग क्या सीखेंगे? ठीक है ना? हाँ देखिए एक चीज और हम लोग सीखे यहाँ पर, तो अगर आप लोगों को ये बंद करने नहीं आएगा पोस्ट, तो इस तरह से दबाइएगा और शिफ्ट के साथ में दबाइएगा तो बंद हो जाएगा, ठीक है। ये चीज सीखे। और हम लोग क्या यहाँ पर सीखने जा रहे हैं अभी, त लिखने के लिए जा रहे हैं। तो यहाँ पर त लिखे, ठीक है। कहीं कहीं का आपको आधा त, तो आधा त लिखने के लिए शिफ्ट के साथ प्लस बटन है, यहाँ पर आधा तय हो गया। कहीं कहीं पर आप लोग देखे होंगे कि त में थोड़ा सा डंटी रहता है, तो यहाँ पर शिफ्ट के साथ में प्लस बटन दबाइए और यहाँ पर फिर से त लिखेंगे, तो इस तरह से मोटा आकार के त बन जाएगा। लेकिन अगर आपको यहाँ से आपको और आधा त लिखना है, तो शिफ्ट के साथ में फिर ये दबाइए, हलंत लगाइए प्लस बटन करके, और यहाँ पर कोई वर्ड लिखिए आधा त आ जाएगा। कहीं कहीं आप लोग देखिएगा वर्ड बनाने के लिए आएगा। और एक चीज आओ जैसे रा, जैसे देखिए आपको क्या सिखा रहा हूँ, रा। अब यहाँ पर हम लोगों को रेख लगाना है ऊपर, तब पहले ही लगा लेंगे, शिफ्ट के साथ में जेड बटन ऊपर लिखेंगे और यहाँ पर अब कोई चीज लिखेंगे, तो इस तरह से रास आ गया ना बाबू। हाँ देखिए कहीं कहीं पर देखिए इस तरह से राष्ट्र स और ट लिखना रहेगा, तो शिफ्ट के साथ में स लिखिएगा और नीचे ट दबा दीजिएगा शिफ्ट के साथ में, राष्ट्रीय हो गया ना, राष्ट्र हो गया। ऐसा करके कुछ लिखने के लिए रहता है, तो हम लोग जानेंगे, ठीक है। फिलहाल उसके बाद हम लोगों को आश्चर्य लिखना है, तो आश्चर्य कैसे लिखे हम लोग? स दिए, हलंत लगाए, च दिए, य दिए, आश्चर्य हो गया ना। उसके बाद प और त में न लिखने के लिए रहेगा, तो त दीजिएगा, इसमें हलंत लगाइएगा शिफ्ट के साथ में, लगा, लग गया बाबू, लग गया। उसके बाद न दीजिएगा, इसको हटा दीजिएगा। इस तरह से आपको सिंबल मिलने के लिए इतना चीज आप लोग याद रखिए, आपको लगभग कंप्लीट हो गया है। और हाँ आप लोग जैसे गांव लिखना है, गांव ऊपर चंद्र बिंदु लिखने के लिए शिफ्ट के साथ में W और ए बटन को सिर्फ प्रेस कीजिए, गांव हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से आप लोग लिख लीजिएगा। हमें उम्मीद है कि आपको वीडियो को समझ में आया, और नहीं समझ में आ रहा तो वीडियो को दोबारा देखिए और अपने दोस्तों के पास जरूर शेयर कीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आप लोग बेल्ट्रॉन का पूरा नोटिफिकेशन मिला जाएगा, कोई फेक नहीं, ठीक है। इसमें पढ़ने वाले बच्चे ही शुरू से अंत तक जुड़े हुए हैं, तो वीडियो को देखते हैं और शेयर भी करते हैं और लाइक भी करते हैं। हम सबसे बड़े हमें आपके लाइक से मोटिवेशन मिलता है, तो प्लीज एक वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों के पास शेयर कीजिए। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको डाउट होगा तो कमेंट कीजिएगा कि सर ये वर्ड को कैसे लिखे, हम उसे अगले वीडियो में सोल्यूशन करेंगे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इंग्लिश के साथ, किसी इंग्लिश का प्रैक्टिस करेंगे। ओके, बेस्ट ऑफ लक, तैयारी करते रहेंगे।